हेलो फ्रेंड, कैसे हैं सब लोग। सॉरी दोस्तों, कल रिपोर्ट नहीं दे पाया आप लोगों को। कल प्रिडिक्शन किया था लेकिन तबीयत ठीक नहीं थी, इस वजह से कल की प्रिडिक्शन नहीं बता पाया। दोस्तों आज का मैच रहेगा रॉबर्ट वर्सेस रेनेगेट्स। दोस्तों मैच बढ़िया होगा और आपको देख के मज़ा आएगा। रोड्स में बुक बना लेना दोस्तों। इस मैच का मैच विनर रहेगा रेनेगेट्स। रेनेगेट्स ये मैच जीतेगा। बाकी रोड्स में बहुत साइड इक्वल कर लेना। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं मैच के बाद।